हेलो दोस्तों, आज हम अपनी बलेनो जो है इसमें एक बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही थी। जो गाड़ी चलाते टाइम जो आवाज़ आती थी, जो नॉइज़ थी, बहुत ज़्यादा थी। और वो मतलब इतनी ज़्यादा परेशान करती थी, खट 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 खट। तो बाकी सारी गाड़ी साइलेंट है। डैशबोर्ड में बिल्कुल ही मिडल साइड में उस साइड ड्राइवर साइड कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जो ये पैनल है ना, इसके अंदर हमें एक आवाज़ थी बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा कट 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 कट, वो बिल्कुल ही कंटिन्यू थी। और उससे मैं बहुत ज़्यादा परेशान था कि गाड़ी चलाओ तो एक गाड़ी जो साइलेंट होती है, बलेनो है साइलेंट, लेकिन इसमें जो कट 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 मतलब एक ऐसी साउंड थी जो मतलब ना तो मिल पा रही थी। ये जो आप पैनल देख पा रहे होंगे, हमने ये भी खुलवाया, ये भी हमने खुलवाया, हमने एजेंसी में भी लेके गए, लेकिन एजेंसी नेक्सा वालों की बस की बात नहीं है, ये बात पक्की है। तो हमने ये पैनल बाद में भी खोला। हो सकता है जो अंदर में जो एक पॉलिथीन लगी होती है, इंसुलेशन जो भी कह लो, उसमें भी ऐसी कुछ नहीं थी, लग रहा था लेकिन नहीं थी। कोई नट बोल्ट भी ऐसा कोई लूज नहीं था, लेकिन एक ऐसी आवाज़ थी जो बिल्कुल नहीं जा पा रही थी। फिर हमें ये जो अपना ग्लव बॉक्स होता है, इस पे भी हम हमें कहीं ना कहीं शक था कि भाई हो सकता है कि जो होता है इसका ये हैंडल हो गया, या इसके जो रबड़ वगैरह, ये जो साइडों में, दोनों साइडों में, हो सकता है इनमें कोई आवाज़ हो, या नीचे कोई मतलब कि इसमें हो। लेकिन वो नहीं हो पाई वो समस्या का सॉल्यूशन। तो मैं आपको आज, कोई भी गाड़ी हो, कैसी भी समस्या हो, पहले भी हमने ये चीज़ें फेस की है और गाड़ियों में, बलेनो में तो इतनी नहीं है, कई गाड़ियों में तो बहुत ज़्यादा ही आती है। तो मतलब ऐसा कुछ हो तो मैं आपको मेजर छोटी छोटी चीज़ें बताऊंगा। और बलेनो में जो हमें समस्या मिली, हमने जो समाधान किया, बिल्कुल हो चुका है, अब कोई आवाज़ नहीं है। तो आप किसी भी गाड़ी में, तो सबसे पहले तो आप एक टाई देख पा रहे होंगे, ये जो टाई है, यहाँ पे टाई लगी हुई है, ये हमने खुद लगाई हुई है। तो कुछ जैसे म्यूज़िक सिस्टम होता है, या ड्राइवर साइड में कभी आवाज़ आ भी जाती है किसी गाड़ी में, तो जो इसका ये मीटर होता है, तो ये जो एमआईडी वगैरह इसकी जो वायरिंग होती है, तो उनमें कोई समस्या, दिक्कत, परेशानी हो सकती है। तो उसके लिए ये जैसे नीचे का पैनल वगैरह खोल के, आप कोई लूज़ वगैरह है तो उस वायरिंग को आप टाई वगैरह लगा के टाइट कर दें। ऐसे ही ये, और आप केबल देख पा रहे हैं कुछ लूज़ थी, हमने ये भी की थी कि हो सकता है ये आवाज़ हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था, इनकी तो आवाज़ ये नहीं थी। फिर भी हो जाती है कई बार कि जो खासकर जो थोड़ी हार्ड होती है डोरी, जो वायरिंग थोड़ी सी हार्ड इंसुलेशन लगा होता है, या हैवी जिसमें वायरिंग होती है, और वो पहली बात तो लगेगी नहीं, अगर लगेगी तो वो बहुत ज़्यादा ही मतलब एक आवाज़ करेगी, जो हम परेशान हो जाते हैं। तो उसका सॉल्यूशन एक तो टाई है हर चीज़ का। अब बात की जाए बलेनो में, तो अगर खिड़कियों में अगर कोई शीशे में आवाज़ आती है, तो जब बिल्कुल हम शीशे बंद करके चलते हैं, मैं शीशे खोल के चलाता नहीं हूँ, शीशे खोलने के बाद में कहीं हल्का पड़का हो जाता है, तो जो रबड़ गैप होता है, या कई बार मौसम की वजह से भी हो जाता है, तो वो इतनी मेजर इशू नहीं है, और वो एक नॉर्मल चीज़ें हैं, गाड़ी शीशे बंद करके चलानी चाहिए। तो ऐसा नहीं है। फिर भी अगर कुछ हो तो ये जो पैनल होता है, इसको आप उतार के, जो अंदर विंडो के जो लगा होता है सिस्टम, उसके 2-4 नट बोल्ट होते हैं, आप उनको एक बार टाइट करके देख लें, हो सकता है कोई लूज हो। टाइट करने के बाद में फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब बात करें हम लास्ट में अपनी बलेनो की, जो एक हमें आवाज़ थी जो परेशान करने लग रही थी, तो मैंने आपको वैसे तो बता ही दिया। फिर भी जो बलेनो में हमें था, हमें नेक्सा में भी उस चीज़ का सॉल्यूशन नहीं हुआ, हमने 2 बार चक्कर लगाए, बाहर मिस्त्री को भी दिखाया हमने, वो बोला मैं पूरा डैशबोर्ड खोल लूँगा, बाहर वाला मिस्त्री। और एजेंसी वाले जब पहले बात तो आपको हाथ ही नहीं देंगे, फिर उसके बाद में अगर आप ज़्यादा करोगे तो वो परेशान होके बोलेंगे सर आप गाड़ी को छोड़ दो, आपको गाड़ी छोड़नी पड़ेगी, और 2-4 दिन का वो वेट वगैरह के लिए बोलेंगे। तो इतना तो नहीं हो सकता, खासकर हमारे जैसे आदमी। और फिर भी मेरे हिसाब से हमने देखा है,
फिर भी प्रॉब्लम उनसे सॉल्व नहीं हो पाती। छोटी मोटी हो सकता है वो सॉल्यूशन हो गया हो, लेकिन नहीं कोई वायरिंग वगैरह हो जाए, कुछ हो जाए, तो ये आवाज़ चलती रहती है। तो पहली चीज़ एक ये हो जाती है, जो ये वेंट होते हैं ना, इनमें कई बार खासकर बच्चे वगैरह या कुछ ऐसा, कोई बच्चे खेल रहे हो साथ गाड़ी में बैठे हो, इसमें कुछ डाल दे, जैसे इसमें सिक्का तो नहीं आ पाएगा, फिर भी मान के चलो अब यहाँ से कोई सिक्का डाल दिया, कोई कुछ भी ऐसा रेपर वगैरह फंसा दिया बच्चों ने, कागज़ वगैरह, कोई लकड़ी, कोई स्टिक वगैरह छोटी मोटी, तो वो भी कट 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 बोलेगी। वो भी हो सकता है। तो वो भी इतना कोई मेजर नहीं है, हम आराम से इसको कर सकते हैं। तो आप ये देख पा रहे होंगे यहाँ से अंदर में, अगर आपको दिख रहा होगा तो हमने यहाँ पे ऊपर ये मैंने जो हाथ लगाया है, ये वाला जो वेंट है ये लूज था, और वो जो था वो आवाज़ करने लग रहा था। हमने ये पैनल भी देखा, कोई दिक्कत नहीं, ये भी देखी, ये भी देखी, वायरिंग भी देखी, सारा देख लिया, ये पैनल सब खोल के दिखवा लिया, खुद भी देख लिया, लास्ट में हमने खुद ही किया, इतना फिर हम भी सीख गए। तो कहीं पे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये जो है एसी का जो भी है वेंट है, इसके अंदर में ये जो आप देख पा रहे होंगे, जो अंदर का हिस्सा है वो बिल्कुल उसके साथ में एक हल्का सा फोम सा लगा होता है, तो वो बिल्कुल हल्का है, इतनी अच्छी क्वालिटी का भी नहीं है, और उसमें थोड़ा गैप था जिसकी वजह से वो बजता था, और बहुत ज़्यादा कंटिन्यू बजता था, बिल्कुल प्लेन रोड की मैं कह नहीं सकता, वहाँ पे बज जाता था। तो सबसे अच्छा सॉल्यूशन है कि आप एक ऐसा कोई फोम ले ले, ये आप देख पा रहे होंगे, ये 2 इंची 3 इंची जो भी आपके पास फोम अवेलेबल हो, और आप ऐसे टुकड़े काट काट के उनके ब्लेड वगैरह से टुकड़े काट लें, और उसको डबल करके, हो सकता है तो डबल करके फंसा दे, नहीं हो सके सिंगल सिंगल। तो हमने क्या किया, पहले तो यहाँ हाथ डाल के भी डल सकता है ब्लेनो में, अगर यहाँ से हम हाथ डालेंगे तो ये जगह है, खोलने की ज़रूरत नहीं है, हमने डाल रखे हैं, अगर आपको दिख रहा होगा कहीं पे, ये ही फॉर्म हमने डाला हुआ है, जो ही फॉर्म रखा है इसी के टुकड़े हमने डाल दी काट काट के। फिर भी अगर कोई नहीं कर सकता है ऐसे, अगर कोई दिक्कत है या और कोई गाड़ी है, तो सिंपल सी चीज़ है, ये पैनल जो हैं ये छोटे छोटे ये उतर जाते हैं, इनमें लॉकिंग होती है, आप इनको निकाल के आराम से लगा सकते हैं। और कुछ होती है जगह ऐसी कि जहाँ पे हम लगाने के बाद में वो फोम बिल्कुल एक फिक्स स्टेज में आ जाएगा, तो वो तो अच्छा है, वो हिलेगा नहीं, फोम है हिलेगा वैसे भी नहीं, फिक्स होने के बाद में कहीं नहीं जाएगा। बाकी कोई ऐसी जगह होती है ऊंची नीची जहाँ पे फिक्स नहीं हो रहा है, तो उसके लिए एक तो रोकने के लिए जैसे फेविक्विक वगैरह हम लोग लगा लेते हैं, लेकिन एक हीटेक्स आता है, ये एशियन पेंट वगैरह की छोटी डब्बी आप ले सकते हैं, और उसको फोम पे लगा दें थोड़ा सा ऊपर नीचे, इस हिसाब से कि वो फोम वहीं पे सेट हो जाएगा, और फिर उस फोम को फिक्स कर दें। पहले जो हम टुकड़ा काटेंगे उसके ऊपर में काटने के बाद में पहले हम लगाए, पहले देखें हमें कितने की ज़रूरत है, कितना साइज़, उस हिसाब से काट के फोम पे हीटेक्स लगा दे ऊपर नीचे, ताकि वो नीचे से भी किसी पार्ट को जहाँ पे रखा जाएगा या ऊपर से, तो ये जो पैनल वगैरह है कोई भी हो, उन पे वो चिपक जाएगा और फिक्स हो जाएगा हमेशा के लिए। तो उसमें ये दिक्कत नहीं रहेगी वो हिल गया, वो निकल गया, फिर कल को वही आवाज़ आने लग गई। तो हमने भी ऐसे ही किया हुआ है, और मैंने इसके 2-3 टुकड़े लगाए हुए हैं। अब उसके बाद में 4-5 दिन से हम गाड़ी चलाने लग रहे हैं, वो आवाज़ तो बिल्कुल है ही नहीं अब, और कोई नई आवाज़ आ सकती है मैं कह नहीं सकता, लेकिन फ़िलहाल कोई आवाज़ नहीं है। वैसे ब्लेनो इंजन भी साइलेंट है, साइलेंट कैबिन है, अच्छी गाड़ी है। बाकी सोचते हैं जैसे कि भाई डैशबोर्ड में, ये ग्लव बॉक्स में कोई दिक्कत होगी, ये फलाना, ये म्यूजिक वगैरह, तो हमें जो समस्या थी वो इसमें पाई, इसमें भी नहीं, इसमें पाई, ये लूज़ था, बस इतनी समस्या थी, हमने ये भी खुलवा दिया, ये भी खुलवा दिया। और ज़्यादा गाड़ी के साथ में छेड़खानी भी ना करनी चाहिए, क्योंकि इसके जो लॉक वगैरह होते हैं वो टूट जाते हैं, घस जाते हैं, मुड़ जाते हैं, तो फिर वो खटखट वैसे ही वो करने लग जाएंगे। तो किसी अच्छे मिस्त्री से आप ये करवाएं, खुद कर सकते हैं तो अब में विश्वास है या हम कर सकते हैं, तो कोई बड़ी चीज़ नहीं, नॉर्मल हमने खुद किया है। ना कहीं पे लेके जाने की ज़रूरत, एक फॉर्म लेके आ जाओ, ऐसे कोई टुकड़ा 2-3 इंची चौड़ा,
और ऐसे अपनी साइज़ के हिसाब से काट काट के हाथ से डलते हैं। फिक्स की जगह पे कोई दिक्कत नहीं है, हिलने का डर है, हीटेक्स लगा के वहाँ पे फंसा दो एक बार। हो सकता है आपके हाथ पे भी लग जाए थोड़ा बहुत कोई बात नहीं, उतर जाएगा वो, डरने की बात नहीं है। तो ये आपने, हो सकता है आप लोगों के साथ भी ये समस्या हो गाड़ी में, तो शीशों में हो तो ये नट आप इस पैनल को उतार के टाइट कर सकते हैं। इसमें लगभग 10-11 नंबर का पाना लगता है, उससे इनको टाइट कर लें। कोई लॉक वगैरह कोई टूट रहा हो, उसकी आवाज़ हो, प्लास्टिक के पार्ट है तो उनको आप निकाल दें पैनल से, बस वही छोटी मोटी आवाज़ें होती हैं, बाकी तो कुछ होता नहीं है। अब ये जो एक पेन नीचे का है एक पार्ट है, इसमें ये लॉक दिए हुए हैं, आप देख पा रहे होंगे, ये लॉक दिए हुए हैं ये यहाँ पे लग जाएगा और ये लॉक यहाँ पे, लेकिन उसके बाद भी ये इसमें कहीं ना कहीं लूज है, आवाज़ ये भी करता था। लेकिन इसका सॉल्यूशन हमने कई दिन पहले ही कर लिया था कि हमने दो ये छोटे छोटे जो आप पेच देख रहे होंगे लॉक के साथ में साइडों में 2 पेच भी लगा दिए थे। इसका सॉल्यूशन हो गया था, तो इसको हम ऐसे ही कस देंगे, ये भी लगा देंगे, अब गाड़ी में कोई आवाज़ नहीं है। तो दोस्तों, आप लोगों को भी ऐसी कोई प्रॉब्लम हो, समस्या हो कि ब्लेनो की लेफ़्ट वाली साइड में यहाँ से कोई आवाज़ आ रही है, समझ में नहीं पा रही, तो ये वेंट है, अंदर का जो हिस्सा वो लूज रहता है, उसमें आप फोम फंसा दो, कोई आवाज़ नहीं आएगी। तो चलो दोस्तों, कैसी लगी आप लोगों को वीडियो? प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। चलो, थैंक यू।